तो गाइस मैं जा रही हूँ आश्रम, जो हमारे हॉस्टल के जस्ट पीछे बना हुआ है। मैं जा रही हूँ वहाँ पे, है हॉस्पिटल आइज़ का, जो आप देख सकते हैं ये है। तो अब हम लोग पहुँच चुके हैं आश्रम। वहाँ पे शशि दीदी वेट कर रही हैं एंड नाउ शी विल बी ओपनिंग द गेट। और ये हम लोग आश्रम आ गए। मतलबी हो जा जरा मतलबी। तो गाइस ये है सब्जी वाला बागान। अब दीदी आपको बताएंगी ये कौन कौन से पेड़ लगे हुए हैं। दीदी बताओ। कद्दू का है और इस साइड लौकी का है। ये वाला कद्दू का है। हाँ। और उस साइड तोरी का है। ओके। और उस साइड जो छोटे छोटे पेड़ हैं कट गए हैं। हाँ। भिंडी का, लेकिन वहाँ से दिखाई नहीं देगा वो। ओके, वहाँ तो जा भी नहीं सकते इस टाइम हैं। जो सब्जियाँ सब मिलती हैं यहाँ पर। ओके, और जाके देखते हैं हम लोग। गाइज आपको ये बड़ा वाला जो पेड़ दिख रहा है ना, ये बेलपत्र का पेड़ है। जानते हैं बेलपत्र क्या है? जो शंकर जी को हम लोग चढ़ाते हैं जब शिवरात्रि आती है। अब आगे देखते हैं। और अब गाइज हम लोग जा रहे हैं अंदर की तरफ। मतलबी हो जा जरा मतलबी। तो गाइज अब हम लोग जा रहे हैं मेडिटेशन वाले साइड पे। यहाँ पे मेडिटेशन होता है, डेली योगा होता है। योगा करने से हम लोग बॉडी फिट रहती है। ऑब्वियसली मैं नहीं करती हूँ, बट मैं कुछ टाइम बाद फिर से स्टार्ट करने वाली हूँ। देख रहे हैं आप, मैं आपको अच्छे से दिखाती हूँ। लिखा है मेडिटेशन हॉल इसके। हाँ, ये संडे को यहाँ पे सुबह डेली योगा होता है। अभी कुछ टाइम के लिए ये बंद है। और देख सकते हैं आप, कुछ दिखाई दिया? ये है KNI पेसिस, हम लोगों का कॉलेज। ये इसके पीछे वाला पोर्शन है। गाइस यहाँ से देखिए, कॉलेज के पीछे आपको पानी की टंकी दिख रही है। यहीं का वाटर सब जगह सप्लाई होता है। और मेरे ख्याल से थोड़ी वो आपको दिख रहा है ना छोटा सा, वो मेरा हॉस्टल है। गाइस हम लोग इसके राउंड राउंड होकर जा रहे हैं, देखते हैं और क्या क्या है यहाँ पे। ये जो पेड़ है ना, ये अमरूद का पेड़ है। और क्या है यहाँ पे? बढ़िया लग रहा है बैठने में। अच्छा, ये बैगन का पेड़। हाँ, ये आप देख रहे हैं। मैं आपको दिखाती हूँ, बैगन का पेड़ भी है यहाँ पर। ये है बैंगन का पेड़। और मिर्ची भी आई थिंक मुझे दिख नहीं रही कहीं। सूख गई। गाइस मुझे तो लगता है यहाँ सबसे ज़्यादा पेड़ आम के हैं। यहाँ पे एक और आम का पेड़ है, उस पर क्लियर दिख रहा है। मैं आपको दिखाती हूँ। गाइस ये दिख रहे हैं आपको आम। ओह माय गॉड, इतने सारे। यहाँ पे ये जो अंकल बैठे हुए हैं, ये यहाँ पे रखवाली करते हैं। और ये जो दादी है, ये भी रखवाली करती है। गाइस हम लोग यहाँ से जा रहे हैं और दादी हम लोग से कह रही हैं कि रुक जाइए, आम ले जाइए। तो वो देखिए दे रही हैं हम लोग को। देखिए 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 बैठी हैं, इंतजार कर रही हैं। तो गाइस अब हम लोग जा रहे हैं वापस। और हम लोग को साथ में रिवॉर्ड में ये भी मिला है, बहुत सारे आम। क्यों दीदी, है ना? और क्या, पक्के पक्के सारे हैं। सारे पके हैं। हाँ। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।